तो हेलो एवरीवन भाई, इससे पहले एक और वीडियो शूट करा, बट ये वाला वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इंपॉर्टेंट इन द सेंस कि मैं इतने दिनों से कॉलेज तो आ रहा था और ये जो मैं वीडियो के अंदर दिखाऊंगा नहीं, हो 1 तारीख से रहा है, बट मैंने कभी सोचा नहीं कि भाई ये भी ब्लॉग कर सकता हूँ। तो सीन ये है कि हमारे कॉलेज के अंदर अभी जो आर्मी के ना बहुत सारे व्हीकल्स आके उतर रहे हैं, क्योंकि हमारे कॉलेज के पास है ना वो होने वाली है आर्मी की परेड। तो उसका मैं देखा यार कि बना लेता हूँ ब्लॉग, क्योंकि हमारे कॉलेज का रास्ता ब्लॉक कर रखा है। कम से कम कितने मीटर का ब्लॉक करा होगा? ऑलमोस्ट आधा किलोमीटर, 500 मीटर, आधा किलोमीटर या फिर ज़्यादा ही बोल दिया शायद मैंने। कितना ब्लॉक कर रखा है। और हमारे कॉलेज के पास होने वाली 15 जनवरी की आर्मी डे की परेड बहुत शानदार परेड होगी, क्योंकि 10-15 दिन से या फिर ज़्यादा दिन से ही प्रिपरेशन चल रही है और उसके कारण हमारे कॉलेज में उतरते हैं बहुत सारे व्हीकल आर्मी के। तो वो मैं दिखाने वाला हूँ भाई, बहुत शानदार मतलब माहौल बनता है कि अभी हेलीकॉप्टर से उड़ते हुए जाते हैं। ऐसे हेलीकॉप्टर से इतना फैसिनेशन नहीं है, बट जैसे पूरा माहौल बन जाता है ना आर्मी का, वो बहुत गजब होता है। अभी तो मैं यहाँ पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ हॉस्टल के पास, पर मैं वहाँ जाके शायद सिर्फ आपको हेलीकॉप्टर की छोटी सी क्लिप दिखाऊँ, या तो खड़ा ही होगा, क्योंकि अभी हम थोड़ी देर पहले आ रहे थे तो बहुत तेज़ आवाज़ थी, तो मैं वहाँ पे वीडियो भी रिकॉर्ड नहीं कर पाया था। तो अब चलते हैं, आपको दिखाते हैं। अभी मैं पॉज कर रहा हूँ, डायरेक्ट वहाँ से चालू करूँगा वीडियो को, ठीक है? ये तो क्यों बोलूँगा, ये तो पहले मतलब वीडियो दिखा दूँ आपको हेलीकॉप्टर। चलो अब मैं पॉज करता हूँ। बनाया होगा इधर।